Hi friends, this is ARNAB and you are watching my channel Pet Lover ARNAB। बहुत दिनों से मेरा कोई वीडियो नहीं आ रहा था, सॉरी इसके लिए, क्योंकि मुझे एकदम टाइम नहीं मिल रहा था। और आज ये मेरे पास जो दो बर्ड्स देख रहे हैं, ग्रीन चिक्स है और एक येलो सेडेड है, ये मेरा न्यू मेंबर है। आज ही मैं इन लोगों को लाया हूँ, तो सोचा आप लोगों के साथ ये वीडियो थोड़ा शेयर कर लूँ, इसलिए ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। सॉरी फॉर नो वीडियोस, कोशिश करूँगा बहुत जल्दी नए वीडियो आप लोगों के लिए डालने के लिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ सपोर्ट एंड सब्सक्राइब मी। ओके, आज के लिए इतना ही, और इन लोगों को मैं छोड़ दूंगा मेरा जो सेटअप है उसमें। कैसा हुआ कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। ओके, आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी किसी नए वीडियो में। बाय एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल फॉर सपोर्टिंग मी। बाय बाय।